रेलवे ट्रैक के पास एक प्यारा सफेद कबूतर खड़ा होता है। उसके हाथ में नीले रंग का पानी का कैन होता है। ट्रैक के बीच एक छोटा सा आम का पेड़ उगा होता है जो सूखा और मुरझाया हुआ दिखता है। कबूतर धीरे धीरे उस आम के पेड़ पर पानी डालता है। जैसे ही पानी गिरता है, पेड़ अचानक हरा भरा हो जाता है और उस पर ढेर सारे पके हुए आम उग आते हैं। आम झरझर करके रेलवे ट्रैक पर गिरने लगते हैं और हल्की चमक करने लगते हैं। पूरा माहौल जादुई और शांत हो जाता है। अंत में कबूतर मुस्कुराकर आसमान की ओर देखता है और स्क्रीन पर लिखा आता है, अच्छाई कभी बेकार नहीं जाती।